Morning students, this is science video. We were doing chapter number 8, that is reproduction in animals. And in this chapter, yesterday we have read about the explanation of reproduction, the definition of reproduction, and a small activity telling us about parents and their children, or animals with their kids, right? So hope you have understood that activity. Today we are going to start with the egg laying animals. So there are some animals which gives birth to their young ones and some animals which lay eggs. So today we are going to start the first foremost animal, which is laying eggs, and we are eating their eggs as well. So yes, you are right, we are talking about a hen. So hen is that animal which lay eggs and give afterwards the chick comes out from that egg. So we will read about that process, how the egg forms, how it gets developed, how it gets cracked or hatched, and after that chicks, how that chick comes out from that egg. So today this topic is all about egg laying animals. So let's begin with it. So come to the page number 67 of your science book and let's begin with the topic. So this is how the chapter look like on page number 67. Egg laying animals. Animals like birds, frog, ants, butterflies, snake, lizards, crocodiles, mosquitoes, turtles and houseflies reproduce by laying eggs. These are some examples of those animals who lay eggs. ये कुछ ऐसे examples हैं जो animals अंडे देते हैं. समझ में आ रहा है? तो laying eggs का मतलब होता है to give the eggs as a reproduction. ठीक है? The baby develops inside. अच्छा, आपको क्या पता है the meaning? Do you know the meaning of these words? Frog, bird, ये तो सभी को पता होगा. Ant, चींटियाँ, butterflies, तितली आपकी, snakes, सांप, lizard, छिपकली, crocodile, मगरमच्छ, mosquitoes, मच्छर, turtles, छोटे छोटे जो कछुए होते हैं, ये बड़े कछुए जो बोले जाते हैं, house flies, आपकी मक्खियाँ जो घर में house flies देखते हैं, या फिर मिठाई की दुकान में जो मक्खियाँ देखते हैं, they are known as house flies. Clear? तो ये सारे जो example हैं वो उन animal के example हैं जो egg ले करते हैं. Clear? So these are the examples of egg laying animals. Now the baby develop inside the egg. It needs warm condition for development. Small tiny baby which is inside the egg, it needs warm condition for development. उसको गर्माहट चाहिए, समझ रहे हो? तो जब भी बच्चा develop होता है तो वो उसकी development किस में matter करती है कि उसको गर्म कितना मिल रहा है condition. Clear? और गर्म कहाँ होता है? Body में. Body के अंदर गर्मी होती है तो गर्मी में ही बच्चा डेवलप कर पाता है. क्लियर? सो पेरेंट्स एनिमल ईदर कीप एग इन अ वार्म प्लेस और सिट ऑन द एग्स टू कीप देम वार्म. पेरेंट एनिमल क्या करता है? या तो उसके ऊपर बैठ जाता है, राइट, या फिर उसको बिल्कुल गर्म वाली जगह पे रखता है अंडे को. ठीक है, अभी अंडा से बाहर बच्चा निकला नहीं है, लेकिन अभी अंडे के अंदर ही बच्चा डेवलप करेगा, मतलब उसकी ग्रोथ होगी. क्लियर? तो उसकी ग्रोथ होने के लिए गर्माहट होना जरूरी है. अंडा तो पहले निकल गया तो अंडे को मतलब गर्माहट जरूरी है. तो गर्माहट के लिए क्या करते हैं पेरेंट जो होता है,
आप देखेंगे जैसे हेन जो है वो गर्म करने के लिए बार बार अपने अंडे के ऊपर बैठ जाती है, समझ रहे हो? तो वो क्यों बैठती है? ताकि वो गर्माहट दे सके, अपनी बॉडी की जो हीट है वो उस एग को दे सके. क्लियर? व्हेन द एग मैच्योर्स द बेबी हैचेस आउट. और जब एग मैच्योर हो जाता है, मैच्योर मतलब जब एक ऐसी स्टेज आ जाना जहां पर अंडा बिल्कुल टूटने लायक हो जाए. कभी देखा होगा कार्टून्स में भी दिखाते हैं, जब एग से बच्चा बाहर निकालने की कोशिश करता है तो वो अपने आप क्रैक होता है, राइट? अपने आप उसमें लाइंस बन जाती हैं और वो क्रैक हो जाता है और उसके अंदर से चिक बाहर निकलता है, राइट? तो वही है, बेबी हैचेस आउट. हैचेस आउट मीन्स इट क्रैक एंड कम्स आउट, राइट? सो व्हेन द एग मैच्योर्स द बेबी हैचेस आउट. तो फिर से एक बार समझ लेते हैं. एनिमल्स लाइक बर्ड्स, फ्रॉग्स, एंट्स, बटरफ्लाइज, स्नेक्स, लिजर्ड, क्रोकोडाइल्स, मॉस्किटोज, टर्टल्स एंड हाउस फ्लाइज रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स. दे आर लेइंग एग्स. मैंने आपको कल भी बताया था कि कल मतलब एनिमल दो तरीकों से रिप्रोड्यूस करते हैं, या एनिमल छोड़िए पूरा जो अर्थ में जितने भी लोग हैं जो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, दे आर रिप्रोड्यूसिंग बाई टू फॉर्म्स, ईदर बाई लेइंग एग्स और बाई गिविंग बर्थ टू द यंग वंस. या तो अंडे देकर या फिर बेबी देकर, ठीक है? तो बेबी या तो पैदा होता है या तो अंडे निकालते हैं, ठीक है? तो रिप्रोडक्शन दो तरीकों से होता है. तो ये आज हम पढ़ रहे हैं सिर्फ एग लेइंग एग्स के, सॉरी एग लेइंग एनिमल्स के बारे में. सो द बेबी डेवलप इनसाइड द एग, इट नीड वार्म कंडीशन फॉर डेवलपमेंट. ये ध्यान रखिए कि एग को अगर बच्चा उसके अंदर है तो वो डेवलपमेंट के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए, अभी बच्चा बहुत छोटा है, बिल्कुल छोटा मतलब टाइनी, लाइक अ डॉट, इस डॉट के बराबर, समझ रहे हो? इस डॉट के बराबर ही बच्चा अंडे के अंदर है. अब उसको गर्म जब तक नहीं कंडीशन मिलेगी वो बढ़ेगा नहीं. तो एक सर्टेन पीरियड होता है जिसमें उसको गर्माहट की जरूरत होती है, और वो जब गर्म टेम्परेचर पाता है तो वो डेवलप होता है उस एग के अंदर. क्लियर? तो ये समझना जरूरी है कि अंडा को अगर गर्माहट नहीं मिलती, अगर पेरेंट की बॉडी हीट नहीं मिलेगी तो वो डेवलप नहीं कर पाएगा. क्लियर? सो पेरेंट एनिमल ईदर कीप एग्स इन अ वार्म प्लेस. या तो पेरेंट एनिमल उसको गर्म जगह पे रख देता है. गर्म जगह मीन्स देखा होगा हैशेस में रखे जाते हैं गर्माहट देने के लिए, उसको बहुत घास के अंदर रख दिया जाता है. धान का जो वो होता है जिसको बोलते हैं पैरा, उसमें के अंदर भी रख दिया जाता है, क्योंकि पैरा क्या होता है, बहुत गर्म होता है, ठीक है? तो आपने देखा भी होगा कि वो घास के ही चारों तरफ उस अंडे को रखती है ताकि उसमें गर्माहट पैदा हो सके. सो या तो उसको गर्म जगह पे रख देते हैं या तो फिर उसके ऊपर ही बैठ जाते हैं. उसके ऊपर बैठने से क्या होता है, जो हेन का बॉडी हीट है वो एग के ऊपर आता है, और हेन का जब बॉडी हीट एग के ऊपर आएगा तो बॉडी हीट से एग क्या होगा, गर्म होगा, और गर्म की वजह से वार्म्थ बच्चे को गर्माहट मिलेगी और उसी से वो डेवलप होता है. मतलब धीरे धीरे दिन ब दिन वो बढ़ता जाता है. और जब व्हेन द एग्स मैच्योर्स द बेबी हैचेस आउट. जब एग मैच्योर हो जाता है, मैच्योर मीन्स जब उसकी टूटने वाली हालत हो जाती है, मतलब एग के अंदर जब बच्चा पूरा डेवलप हो जाता है तो एग अपने आप क्रैक होता है और उसमें से बच्चा बाहर आ जाता है. क्लियर? तो इस पैराग्राफ का मतलब आपको शायद समझ में आ गया होगा. इफ यू डोंट अंडरस्टूड द डिफिकल्ट वर्ड्स इन दिस पैराग्राफ, यू कैन आस्क मी इन द व्हाट्सएप. टुमारो वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट बर्ड्स, हाउ बर्ड्स हैचेस देयर एग, हाउ बर्ड ले देयर एग्स. क्लियर? उनके कुछ प्रोसेसेस हैं, जो अंडा हम खाते हैं उसके भी
अलग अलग नाम हैं, मतलब उसके पार्ट्स हैं, तो वो उसके बारे में पढ़ेंगे. ओके, थैंक यू सो मच.